हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? इस आशा करता हूँ लोग बढ़ गया होंगे। तो गैस यहाँ पर तुम देख के समझाऊँ कि इस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गैस क्या आपके पास Realme का 13 प्लस डिवाइस है? जी कैसे, अगर आपके पास भी Realme का 13 प्लस 5 लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे डिवाइस में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड कम आ रहा है या नहीं रहा है, कैसे ठीक करें। तो गैस यहाँ पर मैं इसको 100% फिक्स करूँ। उससे पहले मैं आपसे एक ही बात कहना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक कर देना। यहाँ पर पहली बार आए हो सब्सक्राइब कर लेना। हम ऐसे इन्फॉर्मेशन के लेके आते रहते हैं। कोई सवाल आपका कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट कर देने की कोशिश करता हूँ। गाइस आपका सवाल आपका रीजन कुछ भी हो सकता है। जैसे किसी भाई का सवाल है कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया स्पीकर में साउंड कम हो चुका है, आ नहीं रहा है। किसी भाई का सवाल है स्पीकर में धूल मिट्टी बगी जिसकी वजह से साउंड कम आ रहा है। किसी भाई का सवाल है हमसे कोई छिड़कानी होगी जिसकी वजह से स्पीकर की आवाज़ रुक गई है या कम हो गई है। किसी भाई का सवाल हो सकता है हमारा मोबाइल पानी में चला गया, स्पीकर में पानी भर चुका है, कैसे निकालें। स्पीकर रिगार्डिंग कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, आपको इस वीडियो को एंड तक वॉच करना है। सबसे पहली बात आपको करना क्या है, आपको जाना सेटिंग के अंदर एंड जैसे आप सेटिंग में आओगे सबसे नीचे एक ऑप्शन दिखाई देगा आपको अबाउट फोन। जैसे किसी भाई का सवाल था कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया हमारे डिवाइस में स्पीकर में साउंड कम हो चुका है, आ नहीं रहा है। तो गाइस यहाँ पे एक चीज़ बोलना चाहूँगा, Realme के डिवाइस अपडेट के साथ में कभी कभी बग आ जाते हैं जिसकी वजह से हमें काफ़ी सारे इशू देखने मिलते हैं। अगर आपको लगता है अपडेट करने के बाद अपने डिवाइस में कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है तो सिंपली आपको नेक्स्ट अपडेट का वेट करना है, जो कि वो एक बग फिक्स अपडेट को रीच करेंगे। उसमें आपके बग प्रॉपर तरीके से फिक्स हो जाएंगे। ये एक सॉफ्टवेयर इशू है, सॉफ्ट अपडेट के साथ ही वो फिक्स कर देंगे। तो आपको चेक भी कर लेना कोई नेक्स्ट अपडेट शो हो रहा है कि नहीं हो रहा। अगर नहीं हो रहा तो नेक्स्ट का वेट कर लेना है। देन आपको ऊपर की साइड एक ऑप्शन दिखाई देगा एस्टेबिलिटी का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप एस्टेबिलिटी पे आओगे आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा ऑडियो एडजस्टमेंट, इस पर आपको क्लिक करना है। ऑडियो एडजस्टमेंट पाने का सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा ऑडियो बैलेंस का। आपको चेक करना है लेफ्ट या राइट है। अगर ये लेफ्ट या राइट दिखा रहा है तो आपको इसे बीच बीच में लगा देना है। प्रॉपर तरीके से स्पीकर में साउंड आने लगेगा। इससे होता क्या है, लेफ्ट राइट से आपको अपने मोबाइल में एक स्पीकर को कंट्रोल कर सकते हो। एक स्पीकर को मतलब बंद कर सकते हो किसी को भी, ये ऊपर या नीचे वाले को। अगर जिन डिवाइस में एक ही स्पीकर होता है तो उससे आपको बिल्कुल ही ऑफ कर दोगे। अगर जिनमें 2 स्पीकर होते हैं उसका एक स्पीकर आप बंद कर सकते हो यहाँ से। तो आपको चेक कर लेना लेफ्ट या राइट तो नहीं है। अगर लेफ्ट या राइट दिख रहा है तो आपको इसे बीचों बीच में कर देना, प्रॉपर तरीके से स्पीकर में आवाज़ आने लगेगी। किसी भाई का सवाल है हमारा तो ऑलरेडी डिफॉल्ट पे लगा हुआ बीचों बीच में, फिर भी साउंड कम आ रहा है या नहीं रहा है, तो आपको एक बार लेफ्ट या राइट कर देना और दोबारा से बीचों बीच में लगा देना। एक बार इसे आके हिला देना, अपडेट कर देना, कभी कभी साउंड ऑटोमेटिक रुक जाता है। देन आपको आना है बैक। अब किसी भाई का सवाल हो सकता है कि भाई हमारे स्पीकर में धूल मिट्टी भर गई जिसकी वजह से साउंड कम आ रहा है, या हमारे मोबाइल में पानी चला गया, स्पीकर में से पानी कैसे निकालें। उसके लिए आपको एक ब्राउजर पे जाना है, किसी भी ब्राउजर पे चले जाना रैंडम, ठीक है। और यहाँ पर आपको सर्च करना है क्लियर स्पीकर। जैसे कैसे यहाँ पर आप क्लियर स्पीकर सर्च करोगे आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर, फर्स्ट नंबर पर ही आ जाएगी। देन आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे ऐसा एक इंटरफेस आएगा, इसे आपको ऊपर कर लेना है। एंड ये बटन सा दिखाई दे रहा है, बटन से निकलता हुआ, इस पर आपको क्लिक करना है। काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट पानी वगैरह सब कुछ निकाल कर फेंक देगा। यहाँ पर ऐड वगैरह भी आपको दिख सकते हैं, जैसे दिख सकते हो ऐड आ गया तो आपको ऐड को हटा देना, क्योंकि हम गूगल पर हैं तो ऐड दिख सकते हैं, बट आपको इस पर क्लिक करना। चलिए हम क्लिक करते हैं। तो आप जैसे ही क्लिक करोगे काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी वगैरह सब कुछ निकाल कर फेंक देगा। आपके स्पीकर पूरी तरह से क्लीन एंड साफ हो जाएगा, प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। मैंने जैसे क्लिक किया पता नहीं आपको साउंड आया होगा कि नहीं आया होगा, बट आप इस पर आने का इस पर क्लिक करोगे काफ़ी लाउड साउंड होगा। इसी पर क्लिक करने से ये ऑन होता है, ऑन ऑफ होता है, ठीक है। तो आप लगातार 20-20 सेकंड तक चलने देना, 2-3 बार चला देना, आपका स्पीकर पूरी तरह से क्लीन एंड साफ हो जाएगा। एंड पता नहीं आपको साउंड आया होगा कि नहीं आया होगा, क्योंकि मुझे नहीं आया। मैं एडिटिंग करूँगा तभी मालूम पड़ेगा, क्योंकि मेरे डिवाइस में आप देख सकते हो ऊपर की साइड माइक लगा हुआ है, जिसकी वजह से मुझे साउंड नहीं आया। बाई चांस अगर आपको भी नहीं आया होगा तो आप ऐसे ही ट्राई करना, पूरी तरह से स्पीकर क्लियर साफ हो जाएगा। थैंक यू सो मच आज की वीडियो में बस इतना ही।